चारों वन में दो मित्र जीकू और सरस रहते थे। जीकू बहुत नटखट था। एक दिन जीकू चिटकुली चिड़िया के फलों की टोकरी लेकर भागने लगा। जब चिटकुली पलटती है वो देखती है वहाँ फल गायब है। अरे मेरे फल कहाँ गए? यही तो रखे थे। जब वो थोड़ा आगे जाती है तो वो जीकू को देख लेती है। दुष्ट जीकू, मेरे फलों की टोकरी इधर लाओ। जीकू सुने की अनसुनी कर वहाँ से चला जाता है। तभी जीकू की इन हरकतों से परेशान होकर एक सभा बुलाते हैं। मटरू कबूतर कहता है, मेरे पास जीकू की अकल ठिकाने लगाने का एक तरीका है। और सबको अपनी तरकीब बताता है। सब मान जाते हैं। आगे की कहानी जानने के लिए सब्सक्राइब टू माय चैनल।